हथेली के साथ जोड़ना है और मिडिल फिंगर को आपको अपने थंब के साथ और इंडेक्स फिंगर को बिल्कुल सीधा रखना है। यही मुद्रा आपको अपने दूसरे हाथ के साथ भी करनी है, इस तरह से। एंड यू हैव टू कीप इट अपसाइड डाउन, इस तरह से। डेली आप इसको 5 to 10 मिनट्स प्रैक्टिस करिए। और कफ एंड कोल्ड में छोटे बच्चे भी इस मुद्रा को कर सकते हैं। एक कहावत है ना, एन एप्पल अ डे कीप्स अ डॉक्टर अवे। सो श्वास नालिका मुद्रा डेली फॉर 10 मिनट्स विल कीप योर कफ एंड कोल्ड अवे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगली वीडियो के लिए वेट करिएगा। थैंक यू।